हेलो दोस्तों, हमारे हिंदी ए टू जेड वीडियो चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं फिर आपके सामने एक नया वीडियो लेकर प्रस्तुत हुआ हूं, जो एक बहुत ही बिग टर्बो का है, बड़े साइज़ का टर्बो HX80 का। जो मेरे पास माल है मैं आपको वो दिखाऊंगा। जो कोई भाई को पसंद हो, जो कोई भाई को इसको ज़रूरत हो, वो मेरे से मंगा सकते हैं। वीडियो लंबा ना करते हैं, चले वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले एक अपील है आप लोग से, आपको चैनल का वीडियो अच्छा लगे और इसी तरह से नोटिफिकेशन पाने के लिए आप लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी दबा लें साथ साथ। चलिए वीडियो को लंबा ना करते हुए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, एकदम नया टर्बो है। देख सकते हैं माल कैसा है, ज़रा सा भी आपको प्ले नहीं होगा। है देखिए, एकदम पानी की तरह माल, एकदम ज़रा सा भी प्ले नहीं होगा। HX80 देखिए, देख सकते हैं HX80 का टर्बो है। माल आपको चारों तरफ से मैं घुमा के दिखा दे रहा हूँ। देखिए माल बिल्कुल एकदम नया। बस इंजन में लग के पड़ा हुआ था। अब देख सकते हैं बिल्कुल ही नया माल है। ये अंदर में दिखा दे रहा हूँ आपको। देखिए जरा सा भी मोबिल, जरा सा भी कोई कार्बन नहीं जमा हुआ है। खाली पड़े पड़े जो है ये डिस्कलर हुआ है। माल बिल्कुल एकदम नया है। जो कोई भाई को चाहिए ये मंगवा सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में मोबाइल नंबर दे दूंगा अपना, आप कॉल करके मेरे से बात करिए। और भी कोई टर्बो का रिक्वायरमेंट हो, मेरे व्हाट्सएप में फ़ोटो भेजिएगा, मैं बता दूंगा मेरे पास मिलेगा कि नहीं मिलेगा। आप व्हाट्सएप के ज़रिए, गूगल पेमेंट के ज़रिए मेरे से आप काम कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।